السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني فهما رب زدني علما رب زدني عملا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم
وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ رب العالمین دی ذات ببرکات واسطے ہے. درود و سلام سید الاولین والآخرین، امام الانبیاء، خطیب الانبیاء، عبداللہ دے لخت جگر، فاطمہ دے بابا، ابو بکر دے آقا، سیدنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دے ذات اقدس و اطہر و اعلیٰ اور بالا واسطہ. سامعین محترم، اللہ تعالی دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس خالق و مالک نے مینوں اور تسا ساریاں نوں جمعہ المبارک دا فریضہ ادا کرن دی توفیق بخشی ہے. میں دعا کروں اللہ تعالی میرا اور تسا ساریاں دا مل بیٹھنا اللہ اپنی بارگاہ اندر قبول و منظور فرمائے، اور جتھوں تک میری آواز جا رہی ہے اللہ تعالی سانو سارے نو سن سنا کے تاحیات عمل دی توفیق عطا فرمائے. گل اصل اندر عمل نال بننی ہے، عمل تو بغیر کوئی فائدہ نہیں، جنہ مرضی بندہ سنی جائے. سب تو پہلے نمبر تے دعا کرو کہ اللہ سنن دی تے پھر اس دے بعد اندے تے عمل دی توفیق دے، تے دوسری دعا یہ کرنی چاہی دیئے اللہ سانو اپنے گھر اندر آن دی وی توفیق دیتی رکھے. مسجد دے اندر جیڑا بندہ ہوندا ہے نا، سیانے آندے نے اپنے گھر بندہ اونوں بلاوندا ہے جن دے نال پیار ہوئے، دشمن نو اپنے گھر کوئی نہیں بلاندا. اس واسطے جیڑا بندہ مسجد وچ نہیں ہوندا، جیڑی عورت مسجد اندر نہیں ہوندی، وہ یہ نہ سمجھے کہ میں بڑا بہادر ہاں، بڑا وڈا دلیر ہاں تے بڑا وڈا کام کیتا ہے. اصل اندر اللہ نے انہوں آن دی توفیق ہی نہیں، اللہ نے انہوں پسند ہی نہیں کیتا. وہ خود قسمت لوگ نے، خوش قسمت ہو عورتاں نے جیڑیاں اللہ تے اللہ دے رسول دی گل سنن واسطے اللہ دے حضور حاضر ہوں. انشاءاللہ جمعہ المبارک دے مختصر اور پر رحمت لمحات دے اندر میں تواڈے سامنے استقبال رمضان آ رہا نا، ماہ رمضان آ رہا، پکی گل ہے. میں شاید ساڈے وال آ رہا، تواڈے وال تو کوئی ماحول نہیں لگ رہا ہے. ذوق شوق ہوں نا، الیکشن آئے نے، بڑی تشہیر ہے، تے رمضان دا تالا جاندا کوئی بندہ نہ ہی نہیں لیندا بھی روزے نہ رکھنے پے جان. رکھنے تے ہیں نے، تسی نہ لو یا نہ لو یہ تے انشاءاللہ رکھنے نے. انشاءاللہ رمضان المبارک نو گزارنا کیویں، مہمان آئے نا مہمان، اسی ہوندی کیویں قدر کرنے ہیں، کھانا، ڈشاں، استقبال، الوداع، پھول نچھاور، مہمان ہوندا ہے اسی انہوں پوچھنے ہیں جی کی پسند کرو گے، اندیاں خواہشاں، یعنی اپنے مہمان دی عزت کرنے ہیں، تکریم کرنے ہیں. پھر وہ جدو جاندا ہے نا واپس اکاڑے، جا کے کہندا ہے یار جڑے کنجوانی دے لوگ تے بڑے خدمت گزار نے، بھائی عبدل قدیر صاحب دیگر احباب جماعت یار بڑے خدمت گزار لوگ نے، بڑے مہمان نواز نے، بڑے ادب احترام کرنے والے لوگ نے. او یار تیرا میرا مہمان آئے او جا کے تیریاں تعریفاں کردا ہے، میرے تواڈے کول رب دا مہمان آ رہا ہے.
ماہ رمضان اللہ دا مہمان ہے ساڈے کول آ رہے ہیں ان دی عزت کرو گے روزہ رکھ کے قرآن پڑھ کے نیکیاں کر کے ماہ رمضان جی دو واپس 29 دنوں بعد رب کو جائے گا نا یہ میری تہاڈیاں تریفاں کرے گا مومنہ دیاں تے اللہ گرمی بھی بڑی سی مصروفیت بھی بڑی سی کام بھی بڑے سن بندیاں نو لیکن تیرا خیال بڑا کر دے سن اللہ میں مہمان دا بڑا خیال کیتا ہے بس اس حوالے نال میں چند چیزاں ذکر کرنیاں نے تاکہ آپا ہوشیار ہو جائیے تیار ہو جائیے ماہ رمضان دے روزے رکھن واسطے آؤ ذرا سنیاں جی اللہ رب العالمین دا قرآن اعلان کر رہا جی فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ فرمایا لوگو وَسَارِعُوا جلدی کرو جلدی کرو کس کام اندر اللہ کو معافی منگن اندر جلدی کریا کر غلطی ہو جائے گناہ ہو جائے پھر اوندے تے شرمندہ ہویا کر غلطی ہو جائے تے انتظار نہ کریا کر اللہ کو فوری معافی مانگ لیا کر فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ حضرات جلدی کرو اللہ کو معافی منگن اندر گناواں دی معافی منگن اندر آئے ویکھیا جے توجہ کرے آجے جدو بندہ گناواں دی معافی مانگ لیندا ہے پھر اللہ نے انہاں لوگاں واسطے جنت تیار کر چھڈی ہے رب نے جنم دے بالا خانے تیار کر چھڈے نے اللہ والا بڑی پیاری ترجمانی کردا تے کی کہندا جی وچ جنتاں دے عجب نظارے ہونگے اوتھے رحمتاں دے چل دے فوارے ہونگے وچ جنتاں دے جانا جی او جنت چ جانا ہے وچ اللہ ساریاں نوں لے جائے اللہ سب نوں لے جائے وچ جنتاں دے عجب نظارے ہونگے اوتھے رحمتاں دے چلدے فوارے ہونگے کڈا سونا کڈا سونا ویلا دل بہار ہووے گا جدو جنت وچ اللہ دا دیدار ہووے گا اوتھے جنت اندر اوتھے اللہ اگے چکن والے اوتھے اللہ اگے چکن والے چہرے سارے ہونگے وچ جنتاں دے عجب نظارے ہونگے آئیے حضرات سنیے توجہ فرمائیے ماہ رمضان دی تیاری دے اندر ماہ رمضان دا مہینہ آ رہی ہے اپنے دل نوں صاف کر لو نیت خالص کر لو رمضان دا مہینہ آ رہا ہے میں روزے رکھنے نے تے اللہ نوں راضی کر نیت خالص ہونی چاہیے نیت صاف ہونی چاہیے سیانے لوگ آتے نے نیت چنگی ہوئے نیت سر مراد مل دیئے نیت چنگی ہوئے گی تے منزل آسان ہو جائے گی یاد رکھے آج ماہ رمضان دے مہینے اندر جن مرضی بندہ عمل کردا رہے اگر نیت رب راضی کرن دی نہیں کوئی فائدہ نہیں ہوئے گا اے ویکھو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عمل جتنا مرضی بڑا ہوئے نیکی جتنی مرضی بڑی ہوئے اگر نیت خالص نہیں نیت کیے لوگ راضی ہو جان ووٹر راضی ہو جان سپورٹر راضی ہو جان پھر اس نیکی دا ثواب لبنا تے جے تہاڈی نیت ہے میرا رب راضی ہو جائے نماز پڑھی ہے رب راضی ہو جائے روزہ رکھے آئے سونا مالک راضی ہو جائے
फिर तेरी छोटी नेकी दा भी अजर बड़ा जे, फिर छोटियां छोटियां नेकियां भी पहाड़ बन जाणगियां। ते लेकिन अगर नेकी खा अगर नीयत खालस नहीं, नीयत अंदर अल्लाह नू राजी करना नहीं जे, फिर अमल जिन्ना मर्जी बड़ा होए उंदा अजर नहीं मिलेगा। नबी पाक अलैहि सलातु व सलाम ने फरमाया तीन बंदे, एक बंदा केड़ा है जिन्ना तो जहन्नम दी आग नू बालिया जाएगा। वेखिया जे तवज्जो करिया जी, एक जनाब मुजाहिद बंदा जिहाद करन वाले अल्लाह दे हुजूर पेश कीता गया है। अल्लाह फरमांदे ने दस मेरे बंदे तैनू जवानी दीती किथे खर्च की? अल्लाह मैनू ताकत बड़ी दीती सी, मैं तेरे रस्सी अंदर लड़दा रहा, काफरां दे नाल लड़ाइयां करदा रहा, काफरां दे जनाब मैं जनाब छिक्के छुड़ा दिते ने। अल्लाह फरमानगे का जबता तू झूठ बोलना है, तू ते इस वास्ते लड़दा रहा, लोग कहन बहादुर बड़ाए जंग जू बड़ाए, ते लोकां कह छड़िया मेरे कोल कुछ नहीं, तू मैनू राजी करन वास्ते अमल नहीं की दा। फरमाया इंदी नेकी जाया हो जाएगी। सखी बंदा रब दे रस्से अंदर पैसे खर्च करने वाला, रब दे रस्से अंदर गरीबां यतीमां नू सब कुछ देने वाला। अल्लाह फरमान के दस मेरे बंदे दौलतां किथे खर्च करके आए हैं? अल्लाह सोनिया कदी सवाली खाली नहीं गया, मैं बड़ा तेरे रस्से दे अंदर देंदा रहा वा। अल्लाह फरमान के का जबता झूठ बोलना, तू सारा कुछ इस वास्ते करदा रहा, तेरे वोटर राजी हो जान, सपोर्टर राजी हो जान, लोगों नू पता चले बड़ा सखी आदमी है, लोकां कह छड़िया मेरे कोल तेरे वास्ते कुछ नहीं है, क्योंकि तेरी नीयत लोगों नू राजी करना सानू राजी करना नहीं है। हजरात बड़े बड़े अमलां दा कोई फायदा ते अजर ते सवाब नहीं मिलता जिन्नी देर तक बंदे दे जनाब अमाल अंदर नीयत खालस ना होए। अपनियां नीयतां साफ कर लो, अपनियां नीयतां दे अंदर अपने रब नू राजी करना मकसूद बना लो। ऐ वेखिया जे तवज्जो करिया जी, अल्लाह दा कुरान फरमाया वा सारे इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्जुहा समावात वल अर्ज। कुरान पाक दी आयत याद कर लो, वजीफा बना लो, विरद बना लो। अज कंजवाणी वालिया मेरे वालों कुरान दी है तो तोहफा लै जा, इनू याद कर ले, अल्लाह की कसमे जिंदगी अंदर इनकलाब आ जाएगा, तेरी जिंदगी अंदर शानो शौकत आ जाएगी। अगर तू इस आयत के मुताबिक अमल कर लग जाए, इनके मुताबिक जिंदगी गुजारन लग जाए। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने अगर अल्लाह पूरा कुरान नाजल ना फरमांदे, बस सूरा वल असर नाजल कर देंदे, ते लोग इंदे ते अमल कर लेंदे, ते कामयाबी वास्ते इक सूरत ही काफी है। गल असल अंदर अमल दी है, गल ते असल अंदर नमाज पढ़न दी है, गल ते असल अंदर रब राजी करन दी है। नहीं समझ आई जरा तवज्जो, सब तो पहले नंबर ते अपनी नीयत खालस साफ अल्लाह राजी होना चाहिए। दुनिया राजी होए ना होए, जग नाराज हुंदा हो जाए, लेकिन रब ते रब दा रसूल नाराज होना चाहिए। लेकिन इत्थे सज्जन राजी की जाता है, बेली राजी की जाता है, वोटर राजी की जाता है, सपोर्टर राजी की जाता है। आइए हजरात पहले नंबर ते अपनिया अपनिया नीयतां ठीक कर लो, जन्नत दी मंजिल आसान हो जाएगी। जन्नत दा मोटरवे तेरे वास्ते अल्लाह दी कसमे सबब चंगा बन जाएगा। ते दूसरे नंबर ते अपने दिल साफ कर लो, अपने दिल अंदर हसद ते बुगज ते कीना जिहड़ा उहनूं खत्म कर दिओ। नहीं समझ आई जरा तवज्जो करिया जी, हजरत साद रज़ी अल्लाह तआला नूं 30 साल दी उम्र है,
30 साल की उम्र है जो मुसलमान होए ने, ते 6 साल बाद फौत हो गए ने। 6 साल मुसलमान रहे ने, 36 साल की उम्र अंदर हजरत साद रजी अल्लाह तआला नु वफात पाई है। ऐ वेखिया जे 6 सालां दे अंदर किन्नियां नेकियां कीतियां ने, किन्ने अमल कीते ने, किन्ना रब राजी कर छड़िया है। हजरत साद रजी अल्लाह तआला नु दी जदों वफात होई जे, ओ लोगो तेरे पिंड दा कोई जवान टुर जाए, तेरी बरादरी दा को वडेरा टुर जाए, तेरे महल्ले अंदर को फौतगी हो जाए, तेरी मस्जिद दा मौलवी ऐलान करदा है, टेलीफोन ते लोग दसदे ने फला बंदा फौत हो गया। हजरत साद रजी अल्लाह तआला नो नबी पाक दा ओ सहाबी है, जदों फौत होए ने ते वफात दी खबर अरशां तो रब ने कला छड़ी है। जबरीले अमीन खुद आए नबी पाक अली सलातु वसलाम को, सोनिया तुहाडा सहाबी हजरत साद रजी अल्लाह तआला फौत हो गए। ये मुकाम किवें मिलिया है? हजरत साद रजी अल्लाह तआला नूं इज्जत किवें मिली, मुकाम किवें मिलिया? हजरत साद रजी अल्लाह तआला नूं दी वफात रब दारश झूमन लग पिया है, झूम रहा है। वजह की, सबब की है? हजरत साद रजी अल्लाह तआला नूं दी वफात जनाजे दे अंदर अल्लाह ने 70,000 नूरी फरिश्ते भेजे ने जनादा पढ़ने वास्ते। ओ लोगो वजह की है, ओ लोगो सबब की है? हजरत साद रजी अल्लाह तआला नूं दा इन्होंने 6 साल अंदर केड़ा कम कीता है? सवाल करन वाला सवाल, साद रब ने तैनूं बड़ा मुकाम दे छड़िया है, बड़िया इज्जत दे छड़ियां ने, केड़ा अमल करदे हो, केड़ियां नेकियां करदे हो? हजरत साद रजी अल्लाह तआला नूं फरमांदे ने, सुनो मेरे दिल अंदर किसे मुसलमान वास्ते हसद बुगद की ना है ही कोई नहीं, दिल साफ। साडे दिल नहीं साफ, भरा दे बारे दिल साफ नहीं, भैन दे बारे दिल साफ नहीं, मां बाप दे बारे दिल साफ नहीं, औलाद दा रहमत बरकत किवें आएगी? इत्थे दिल अंदर हसद बुगज कीना कुट कुट के भरिया है, भरा दा ही दुश्मन बन गया, भैन दा ही दुश्मन बन गया, हमसाया हमसाए दा दुश्मन बन गया, मुसलमान मुसलमान दा दुश्मन बन गया। हर बंदा एक दूसरे नूं खा जाण दा इरादा रखदा है, दिल साफ नहीं। अल्लाह की कसम जो ए दिल ऐसा टुकड़ा है, नबी पाक ने सलातु वसलाम फरमांदे ने, जिस बंदे दा दिल साफ है सारा मन ही साफ है। जो दिल चाहेगी हाथों हरकत कर दे, आंखों वेंदी है, कानों सुन, जो दिल चाहता है। ये दिल का टुकड़ा छोटा जा टुकड़ा है, इनू साफ रखे अगरों। हजरत साद रजी अल्लाह तआला नूं फरमांदे ने, मेरे दिल अंदर अज तक किसे मुसलमान दे बारे हसद ते बुगज दे कीना कोई नहीं। दूसरे नंबर ते मैं अपने दिल अंदर कदी किसे मुसलमान वास्ते गिरा नहीं रखी, गंड नहीं रखी। असी दे कहने तू गल कर लईए, हुण मेरे दिल अंदर मैं गंड बनाई, गिरा बनाई, जदों मेरा चक पै गया ना फिर मैं तैनू दसांगा मैं हुण ना कौन ना, ना ना जवाना तू कौन है, तू मुसलमान है, तू कौन है, तू नबी दा उम्मती है। नबी दा उम्मती दिल अंदर हसद नहीं रखदा, नबी दा कलमा पढ़न वाला दिल अंदर गिरा नहीं रखिया करदा, दिल अंदर जनाब मुसलमान बंदा हसद बुगज कीना नहीं रखिया करदा। नहीं समझ आ, इधरा तवज्जो करिया जे। हजरत साद रजी अल्लाह तआला नूं फरमांदे ने, मैं अपने दिल अंदर अज तक कदी किसे मुसलमान ते हसद ही नहीं कीता, ना दुआई कर ओ सोनिया किसे नू इज्जत मिल जाए उन्दे वास्ते दुआ करिया कर, किसे नू गाड़ी मिल गई हसद ना कर, दुआ कर रब तैनू दे छड़ेगा, दुआ कर रब तैनू अच्छा रिजक देगा। किसे दी अच्छी गाड़ी वेख लईए जलिया ना कर, हसद ना करिया कर, बल्कि दुआ करिया कर,
दुआ उन्दे वास्ते करेगा। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने अल्लाह दे नूरी फरिश्ते दुआ करदे ने अल्लाह इन्हें अपने भाई वास्ते मंगीए, अल्लाह तू इन्हू भी अच्छी रोजी दे दे, अल्लाह इन्हें अपनी मशीरा वास्ते दुआ की, अल्लाह इन्हू भी अच्छा रोजगार दे दे, अल्लाह इन्हें गुआढ़ियों वास्ते चंगा दिल रखे आए, अल्लाह इन्हें तेरा रहमत फरमाऊ दे। वो लोगो अपने दिलों साफ कर लो, ताई ते फायदा है नेकियां दा, ताई ते फायदा है रमजान दा। रमजान आ गई है चला गया है, तेरे ते तब्दीली नहीं आई, कोई फायदा नहीं तेनू किसी काम दा, अपने दिल साफ कर। वेखिया जे सुबह सुबह दुकानदार न सफाई कर दे दुकान दी, सुबह सुबह मामा भैणा घर की सफाई, कमरे की सेन की बरामदे की सफाई करते ने, दुकानदार झाड़ू मार दे सफाई करके कूड़ा बाहर सिट दे, इंजी है ना। मामा भैणा भी कमरे साफ करके कमरे चो कूड़ा बाहर कट दिया ने, इंजी है। तू भी अपना दिल साफ करके गंद बाहर कढ, हर शे वेची रखी हो, कमरा साफ करना है, दुकान साफ करना है, मकान साफ करना है, उन्दी जनाब कख उन्दी अंदर गंदगी सब कुछ बाहर सिटियो। ते दिल बड़ा कीमती है, ते इंदे अंदर गांदी परी जा रही है, इंदे अंदर गुनामा दियां तड़पां परियां ने, इंदे अंदर गाने दा मजाक परे है, अपने दिल अंदर हसत ते बुगल ते कीना ना ना कायना तो आलो, अपने दिल साफ कर लो, अपने दिल अंदर अल्लाह दी अल्लाह दे रसूल दी मोहब्बत रखिया कर, मोमना ते मुसलमाना वास्ते खैर खाई दा जेन रखिया कर। नहीं समझदा इधरा तवज्जो करे जी, गौर करे जी, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला नु उन्हां कोल सवाल करने वाला सवाल कर दे, ए तुसी दसो तुसी रमजान दा इस्तकबाल किवें करदे हो। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला नु फरमांदे ने, किसे इंसान अंदर जुर्रत नहीं सी हुंदी कोई अपने दिल अंदर किसे वास्ते हसद ते बुगज़ ते कीना रखे। रमजान का महीना आन तो पहले दिल ही साफ कर लेंदे, ओ जवाना रमजान आ रहा है अपने दिल साफ कर लो, रमजान आ रहा है अपने दिल चो हसद ते बुगज़ ते कीना खत्म कर दो। नहीं समझ आई इधर अल्लाह का कुरान सुनो, फरमाया सारे मुत्तकीन, जल्दी कर लो तैयारी कर लो गुनाहों तो माफी मंगण दी, नेकियां वाल सफर करो, मस्जिद वाल सफर करया कर, जन्नत वाल सफर करया कर, अपने रब दे रसूल दे रस्ते वाल सफर करया कर। नहीं समझ आ इधर तवज्जो करया जी, गुनाहों तो तौबा भी कर लो, रमजान आ रहा है। ये नहीं असि समझ रमजान आएगा रमजान दे विच गुनाहों की माफी मंगांगे, नहीं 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 मेरे भाई, रमजान तो पहले ही, बल्कि मैं ते इंज कहांगा रात नूं सौण तो पहले अपने गुनाहों की माफी मंग के सोयांगा। कोई पता है तू उठना है कि नहीं उठना, कोई पता है तेरी सुबह होनी है कि नहीं होनी, कोई पता है तेरा दिन चढ़ना है कि नहीं चढ़ना। ऐ सोने वाले रब को राजी करके सो, क्या खबर उठे ना उठे सुबह को, और क्या खबर तेरी सुबह भी हो नहीं, तू कहीं सुबह ना हो जेरे जमीन। कोई
पता नहीं दिन चढ़ना है कि नहीं चढ़ना, रात नूं सौना है बिस्तरे ते लेटना है, अपनी दुकान दा हिसाब करना है। कदी ये भी सोचा कर मैं नेकियां किनियां कीतियां ने, गुनाह किन्ने गुनाहां दी माफी मंगिया कर, अपनियां गलतियां दी माफी मंगिया कर। सौण तो पहले गुनाहां दी माफी, रमजान दे आण तो पहले पहले अपने गुनाहां तो तौबा कर ले। गुनाहां तो तौबा दा मतलब की है, ऐसी तौबा फिर दोबारा वो गुनाह करना ही नहीं है, ऐसी तौबा दोबारा उस गुनाह दे करीब जाना ही नहीं है, ऐसी तौबा जिन्हों तौबा तो नसूहा है नहीं। गड्डियां पीछे मेरी तौबा तौबा, मेरी तौबा तौबा, बस जबानी कलामी मेरी तौबा तौबा, अगे जाके गाना लाच मेरी तौबा तौबा, अगे जाके कंजरां दे नाल रल गया। ऐ तौबा नहीं, तौबा भी तेरे तो तौबा कर लग जाए। आइए हजरात सुनिए, तवज्जो फरमाइए, गौर कीजिए, तैयारी कर लो जन्नत वाल जान दी। रमजान दा महीना आ रहा जी, पूरा शेड्यूल बनाओ। ऐ वेखो ना, जुमे दा दिन है, सुबह उठे हो, तुसी ज़हन बनाया मैं जुमा पढ़ना है, जुमे तो पहले मैं सब्जी लैके आनी, मेहमान आ रहे ने उन्होंने इंतजाम करना है, पूरे दिन का ज़हन बनाया, जुमा पढ़ के मैं फलां जगह पर जाना है, जुमे तो बाद मैं फलां बंदे नूं, पूरा शेड्यूल है। नेकी का भी कोई तरतीब है साड़ी कोई? रमजान आ रहा है, वो किवें गुजारना है, की रूटीन है, अल्लाह जानता है। मैं ऐसे लोगों नूं जानना, दिहाड़ी करदा जे दिहाड़ी मिस्त्रियां दे मगर दिहाड़ी करन वाला बंदा कहिंदा कारी साहब मैं ना राशन जमा कर लिया, रमजान दा महीना आ रहा है, बस आपां रोजे ही रखणे, कम छड्ड दे, ऐ जे दिहाड़ी कोई कम नहीं। 11 महीनियां बाद माहे रमजान आ रहा है, जे 11 महीनियां ना तेरी पूरी नहीं पई ते भूखे बाकियां नाल भी पैणी। रब राजी कर, अल्लाह की कसम तेरे ते रहमत होए। इस वास्ते अदरात पूरी प्लानिंग बनाओ, इस वास्ते एडवांस ही मैं तुहानू आगाह कर रहा, ज़हन बना लो माहे रमजान का महीना आ रहा है, किधरे नहीं जाना, बस रोजे ही रखने ने। सुबह सहरी शाह सहरी करनी, अफतारी करनी, सुबह की करना, दोपहर की करना, शाम की करना है, मैं नमाज पढ़नी है, नमाज तो बाद अल्लाह का जिक्र करना है, नमाज तो बाद नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा अतल कुर्सी हर फर्ज नमाज तो बाद पढ़ लेंदा जी, उन्दे ते उन्दी जन्नत के दरम्यान एक परदा रह जाता है। वो परदा केरा? मौत वाला। इधरों मौत आएगी, रब दी जन्नत अंदर चला जाएगा। हजरात अपनी जिंदगी दा मामूल बनाओ, अपनी जिंदगी नूं तरीके नाल गुजारो। यार मैं ते हैरान आ, तेरे उठण दा टाइम, बैठण दा टाइम, स्कूल दा टाइम, दफ्तर दा टाइम, लोगां नूं मिलन दी तरतीबे, हाए हाए, तेरी जिंदगी अंदर रब नूं मनाण दा कोई तरीका नहीं, तेरे 24 घंटे अंदर मस्जिद वास्ते कोई टाइम नहीं, तेरे 24 घंटे अंदर कुरान दी तिलावत दा कोई टाइम नहीं है। दस फिर रहमत किवें आएगी, बरकत किवें आएगी? हजरात अपने प्लानिंग कर लो, रमजान दा महीना मैं किवें गुजारना है, रमजान दे किन्ने दिन मैं किथे रहना, रमजान दे पहले अशरे अंदर की करना है, दूसरे अशरे दे अंदर मैं की कम करना है, तीसरे अशरे अंदर मैं ऐ कम करने ने। हजरात अपनी जिंदगी दे मामलात नूं ये जनाब रमजान दे महीने अंदर क्लोद करके रब नूं मना लो। क्यों? वसारे इला मगफिरति मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्जुह समावात वल अर्ज। हर बंदा कहिंदा है मैं जन्नत अंदर जाना है, ओ जवाना जन्नत विच जाना फिर रमजान की तैयारी कर लै, जन्नत अंदर जाना फिर कुरान पढ़िया कर,
जन्नत अंदर जाना रमजान की कोई तरतीब बना लै, जन्नत अंदर जाना कोई रमजान की प्लानिंग ते बनाना। हजरात जिन्हें लाहौर जाना है उन्हें पूरा बंदोबस्त कर लिया है, कराची इस्लामाबाद जिन्हें जाना पूरा बंदोबस्त किया है। तू जन्नत अंदर जाना है तेरा कोई प्लान नहीं है, तू जन्नत अंदर जाना चाहना है कोई अमल नहीं है, तू जन्नत अंदर जाना चाहना मस्जिद वाल आंदा कोई नहीं, तू जन्नत अंदर जाना चाहना है नबी दी हदीस से अमल कोई नहीं। जे हजरात तवज्जो करे आजे गौर करे आजे पूरा शेड्यूल बनाओ माहे रमजान दा, मैं माहे रमजान अंदर ऐ काम करने ने, ऐ टाइम उठना है ते रब नू मनाना है, रब राजी करना है, रब अगे मैं जनाब आहो पुकार करनी। जे नहीं समझदा इधरा तवज्जो करे आजे गौर करे आजे, फिर माहे रमजान दे आन तो पहले पहले अपनी जबान ते भी कंट्रोल कर लो, अपनी जबान चो मंदा नहीं बोलना, अपनी जबान चो गालियां नहीं कढ़नियां, अपनी जबान चो जनाब लोगां ते तानो तशनी दे तीर नहीं जे लड़ाने। बल्कि नबी बागली सलातु सलाम ने फरमाया जे रोजा रखे कोई बंदा तुहाडे नाल बहस कर रहा लड़न लग पे उनू की कहना है, जड़ा तैनू गाली दे वे फिर उन्हें जवाब च दो कढ़नियां ने इंजी नहीं भला की कह। नबी पाक फरमांदे उन्होंने कहे इन्नी साइमन मैं रोजेदार हाँ। की माना जेड़ा बंदा रोजा रख लेंदा है लड़िया नहीं करदा, इन्नी साइमन जेड़ा बंदा रोजेदार हुंदा है गालियां नहीं कढ़दा, इन्नी साइमन जेड़ा बंदा रोजेदार हुंदा है लोगां दियां तबगू बेटियां ते तानो तशनी दे तीर नहीं चलाउंदा। ए मेरी तेरी तरबीयत दा महीना जे ताकि तुहानू जिंदगी गुजारन दा तरीका मिल जाए। बल्कि नबी पाक अली सलातु वसलाम ने भला की फरमाया, आका फरमा देने लोगो शैतान नू भी गाली नहीं देनी। हालांकि शैतान बुरा है, दुनिया दे जिन्ने गलीज जुमले ने शैतान ते बोले जा सकते ने, लेकिन नबी पाक ने वे शैतान नू भी गाली ना कड्डो खुश हुंदे। गाली शैतान नू देंगे तेरे नामा अमाल च ता गुनाह लिखिया गया है। इत्थे की है रोजा रखिया है गालियां कड्डी जांदा, रोजा रखिया है बुरा भला, जानवरां नू अल्लाह जानदा मैं देखिया रोजे दी हालत ने गालियां कड्डी जांदा। अगली बाजार अंदर जा रहा है गधा गाड़ी चलाण वाला, इन्ना वजन रखिया है ते वजन इन्ना रखिया है भी दरम्यान च जाके ना शहर दे वो चक्या गया, वो गधा ही उत्ते चक्या गया, इन्ना वजन पाया, गालियां दीती जांदा है मारी जांदा है गधे नूं, मावां बहनां दीआं गालियां भरे बाजार अंदर, बहू बेटियां जा रही ने आ रही ने, ये गालियां मावां भैणां दीआं भरे बाजार च कढ़दे, पुछ लो कौन ने मुसलमान नबी दा उम्मतियां नबी दा गुलाम नबी दा आशिकां भरे बाजार च मावां भैण। असल अंदर वो दसना चाहता है ए भी जानवर है गधा ते मैं भी यही हो ना। फिर जिन्हू ख्याल ही नहीं रोजेदार दा ख्याल नहीं, बगू बेटियां बहनां दा ख्याल नहीं, परे बाजार दा ख्याल नहीं, बस गालियां कड्डी जा रही हैं कुरान इंदी जबान ते नहीं चढ़दा, अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दियां गल्लां इंदी जबान ते नहीं चढ़दियां, दौड़े ते माइये चढ़दे ने, गजलां ते माइये चढ़दे ने, गालियां इंदी जबान ते चढ़दियां ने कुरान नहीं चढ़दा, दरूद इंदी जबान ते नहीं हुंदा गालियां कड्डी जा रही है। अल्लाह जानदा कई बाबियां ते PhD कीती है गाना कड्ढण अंदर, एक साह अंदर इन्नियां गाला कट जांदे बंदा परेशान हो जांदा, कई बीबियां भी गालियां कढ़दियां ने, सोचिया है आ जुबान ते दिल इन्हां च हड्डी हड्डी नहीं है, और रब ने नरम बनाया है, तुसी सख्त क्यों कर रहे हो।
जबान दे अंदर हड्डी नहीं, सख्ती नहीं, दिल अंदर हड्डी और सख्ती नहीं, अल्लाह ने नरम रखा है। तू सख्ती की जाना है, जो बोलना है तू जनाब लोगों दियाँ बहु बेटियां ते तल तशनीर दे तीर चलाना है, जो जबान खोलना है निष्ठर फेंकना है, जो जबान खोलना है लोगों नू डंग मारना है। रब ने नरम बनाई, तू नरम क्यों नहीं करता? इन नरम रखे बोलना नरम, गल करना नरम, प्यार ते मोहब्बत। अल्लाह दी कसम है जदों तेरी जबान दा बोलना ठीक हो गया, नरम हो गया ना, तू दुनिया तो चला जाएगा, लोग याद रखणगे यार फुलां बंदा इन्नी देर होगी दुनिया तो टुर गया है, लेकिन जबान दा बड़ा चंगा सी, कदी किसे नाल गल लड़िया नहीं, कदी किसे नूं मंदा बोलिया नहीं, कदी किसे दी बहू बेटी ते जुमले च कसे नहीं जे। हजरात अपनियां जबानां नूं कंट्रोल करिया जे। यहिया बिन मुईन रहमतुल्ला अलैह फरमांदे ने, एक बंदे ने यहिया बिन मुईन रहमतुल्ला अलैह नूं गाली दित्ती है, खामोश बैठे नाल वाला बंदा कहिंदा तू बुझदे ले जवाब दे, ते यहिया बिन मुईन रहमतुल्ला अलैह फरमांदे ने मैं ते दीन पढ़िया इलम पढ़िया है, ओ ते जाहिल है, उन्ने गाली दीती मैं भी गाली कड्डा, फर्क की रह जाएगा? कोई फर्क ते करो यार, एक गाली कड दे जवाब तू ही गाली कड दे, तेरे ते उन्दे च फर्क ही कोई नहीं। हजरत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने जदो बंदे दा दिल सख्त हो जाए, बंदे दे दिल अंदर सख्ती आ जाए, रोजी अंदर कमी आ जाए, बंदे दे जिस्म अंदर कमजोरी आ जाए, फिर उस बंदे नू अपनी जबान दा ख्याल करना चाहिदा है। क्यों दी जबान चो कोई सख्त जुमला निकल गया है जिंदी वजह ना ये मुश्किलां आ गईयां ने। हजरत नबी पाक अली सलातु सलाम ने फरमाया जदों सुबह दा वक्त हुंदा जे सारे जिस्म दे अज़ा जुबान दे अगे हथ बनदे ने मिन्नता करदे ने, ऐ जुबान चंगा बोली तू ते विच रहना है, मार ते सानू पै जानी है, चंगा बोलोगे नतीजा चंगा निकलेगा, मीठा बोलोगे नतीजा मीठा निकलेगा, नरम बोलोगे नतीजा नरम निकलेगा, सख्त बोलोगे नतीजा सख्त निकलेगा। इस वास्ते हजरात जबान ते भी कंट्रोल करे आजे, नहीं समझदा इधर तवज्जो करे आजे। और रमजान दे महीने दे अंदर रोजे रखने ने नबी पा खुशी नाल रोजा रखना है, नेकी नाल ते खुशी नाल, ये नहीं धक्के धकाई तुहानू धक्के नाल उठाना पए धक्के नाल रोजा रखाना पए, ऐ नहीं, नेकी हुंदी खुशी नाल। ते नबी पाक अली सलातु व सलाम ने फरमाया मन साम रमजान ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बेही। जेड़ा बंदा ईमान दी हालत दे अंदर रमजान दा रोजा रखदा है, शौक दे नाल रमजान दा रोजा रखदा है, अल्लाह नू राजी करन वास्ते रमजान दे रोजे रखदा है, नबी पाक फरमांदे ने गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बेही। अल्लाह इस बंदे दे गुनाहों नू माफ कर छड़दे ने। जो ते पढ़ ली ना मेरा ते इरादा ना ना, खुशी नाल कयाम करिया कर, खुशी नाल नमाज पढ़िया कर, खुशी नाल तरावियां पढ़िया कर, खुशी दे नाल रब दी इबादत करिया कर। नबी बाग ने की फरमाया, आका फरमांदे ने मन काम रमजान ईमानन व इहतिसाब बन गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बेही। जिहड़ा बंदा नमाज़े तरावी पढ़दा रब राजी करन वास्ते, नफल पढ़दा अल्लाह नू राजी करन वास्ते, ईमान दी हालत दे अंदर इबादत करदा रब राजी करन वास्ते, नबी पाक फरमांदे ने उस बंदे दे गुनाहां नू अल्लाह माफ़ फरमा छड़दे ने। गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बेही। ओ लोगो क्यों नहीं रब ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਦੇ? ਮਾਹੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਲਓ, ਜ਼ੀਨ ਬਣਾ ਲਓ, ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਬਣਾ ਲਓ, ਆਪਣੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਬਣਾ ਲਓ, ਪੂਰੇ ਤਰੀਕੇ
तरीके दे नाल रब राजी करना है। मैं रब को जन्नत लैनी ही लैनी है, मैं जन्नत अपने नाम करवानी। हज़रात रमजान अंदर माहे रमजान का महीना, रमजान दे रोजियां दा महीना जे, कुरान दा महीना जे, रमजान अंदर कुरान दी तिलावत करिया जे, रमजान अंदर कुरान पढ़ना जे। मैं भी मुसलमान तुसी भी मुसलमान, ते मुसलमानां दी किताब केड़ी है? कुरान है। अपने दिल को पुछ के दसो असी मुसलमाना, मुसलमाना दी किताब कुरान है, क्या असी रोजाना कुरान पढ़ने? ईसाइयां नू जाके पुछो, यहूदियां नू पुछो, सिखां नू पुछो, अपनी किताब पढ़ते ने, लेकिन मुसलमान अपनी किताब नहीं पढ़ता। रोजाना डाई जज पढ़ता कुरान नहीं पढ़ता, अखबार पढ़ी जाते कुरान नहीं पढ़ता, मोबाइल से आए मैसेज पढ़ी जाते कुरान नहीं पढ़ता, सारा दिन फेसबुक चला कुरान नहीं पढ़ता, व्हाट्सअप खोलीए कुरान नहीं खोलिया, गूगल खोलीए कुरान नहीं खोलिया, सोशल मीडिया से विजिट किया है कुरान का विजिट नहीं जे किया। हजरात फिर रहमत किमें आएगी, बरकत किमें आएगी? अल्लाह का कुरान ऐलान कर रहा जी, फरमाया वनु नज़िलु मिनल कुरानी मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। अल्लाह फरमाते ने लोगो कुरान मोमना वास्ते रहमत है, कुरान मोमना वास्ते शिफाए, रहमत उन्हू लभेगी जड़ा कुरान पढ़ेगा, बरकत उन्हू लभेगी जड़ा कुरान पढ़ेगा। कुरान पढ़िया भी करो, कुरान सुनिया भी करो, भावें मरदो कुरान इस ज़हन बना लो भी असी इंशाल्लाह रमजान दे विच ज्यादा नहीं, एक ही गल एक दफा कुरान पाक जरूर मुकम्मल करना है, कहो इंशाल्लाह। क्यों भी कोई मुश्किल एक सुपारा रोजाना पढ़ नहीं सकता 24 घंटिया में? यार अजीब गल, जे तू 24 घंटिया अंदर रमजान दे एक दिन अंदर एक सुपारा नहीं पढ़िया ना, फिर तेरे मुसलमान होने का फायदा कोई नहीं है। रमजान भी होए ते बंदा मुसलमान भी होए ते कुरान ना पढ़े कदा मुसलमान है? नबी दे सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम मजमा तिना दिन अंदर पूरा कुरान पढ़ लेंगे सन, सलफ सालहीन तिना दिन अंदर मुकम्मल कुरान पढ़ लेंगे सन। असी अल्लाह जानता है ऐसे लोग मौजूद ने जिंदगी च भी एक दफा कुरान नहीं पढ़िया। ऐसे लोग देखो तुहाडे माशरे अंदर, तुहाडियां गलियां अंदर, तुहाडी बरादरी अंदर, तुहाडे खानदान अंदर, हत्ता कि हर घर अंदर तुहानूं इंज का बंदा भी लभ जाएगा, इंज की बीबी भी लभ जाए, हर घर अंदर इंज का कोई ना कोई मर्द औरत जरूर है जिन्हें जिंदगी च एक दफा भी मुकम्मल कुरान नहीं पढ़िया। फिर कहिंदे हो रहमत किवें आएगी, बरकत किवें नहीं आएगी? जिथे कुरान ना पढ़िया जाए बरकत किवें आए, रहमत किवें आए? खोल के कन सुन लै मेरिए बैनानी, पढ़ ले कुरान जे कुछ मर्तबा लैनाई, इस जहान उते सदा बैठना रहनाई, अज या कल मौत सिरे उते आईया, मौत आ जानी है मेरी बहना, कुरान नल प्यार पा लो, कुरान पढ़िया करो, कुरान दी तिलावत करिया करो, यकीन बना लो सी कम अज कम एक मर्तबा जरूर कुरान पढ़ना जी। आखिरी गल सुनो, गल मुकाइए, फिर रमजान उल मुबारक दे महीने अंदर जकात दा ख्याल करना है, सदके दा ख्याल करना है। जकात जिन्ना ते वाजिब है, जिस बंदे को 7.5 तोले सोना है, मर्द या औरत है, 7.5 तोले सोना है, एक साल हो गया जकात देनी पेगी 2.5% दे हिसाब नाल, 52 तोले चांदी है जकात अदा। अच्छा ईद कदों होंदी है? ईद उल फितर कदों होंदी है?
ਯਕਮ ਸ਼ਵਾਲ ਨਹੀਂ ਜੀ ਕਿ ਯਕਮ ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਈਦ ਉਲ ਅਜ਼ਹਾ ਕਿਦੋਂ ਹੁੰਦੀ? 10 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ, 10 ਜ਼ੁਲ ਹਜ ਨੂੰ। ਇੰਜੀ ਹੈ ਉਹ ਜਦੋਂ ਈਦ ਅਰਬੀ ਤੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਰੋਜ਼ਾ ਕਿਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? 1 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ। ਇੰਜੀ ਹੈ ਉਹ 1 ਰਮਜ਼ਾਨ ਨੂੰ। ਈਦ ਉਲ ਫਿਤਰ ਵੀ ਅਰਬੀ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਈਦ ਉਲ ਅਜ਼ਹਾ ਵੀ ਅਰਬੀ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਰੋਜ਼ੇ ਵੀ ਅਰਬੀ ਮਹੀਨੇ, ਤੇ ਜ਼ਕਾਤ ਜਨਵਰੀ ਫਰਵਰੀ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਇਸਲਾਮੀ ਮਹੀਨੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਜਨਵਰੀ ਫਰਵਰੀ ਮਾਰਚ ਅਪ੍ਰੈਲ ਇਹ ਇਸਲਾਮੀ ਮਹੀਨੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਇਸਲਾਮੀ ਮਹੀਨੇ ਔਰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਮਹੀਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਅੰਦਰ ਵੀ ਫਰਕ ਹੈ। ਇਸਲਾਮੀ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ 354-55 ਬਣਨਗੇ, ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਦਿਨ 365 ਬਣਨਗੇ। 10-11 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜ਼ਕਾਤ ਅਦਾ ਕਰਦਾ, ਹਰ ਸਾਲ 8-9-10-11 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਕਾਤ ਖਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਦੀ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ, ਅਸੀਂ ਜ਼ਕਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। 10,000 ਦਿੱਤਾ, ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹੋ ਗਿਆ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਪੈਕਟ ਦਿੱਤਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਲੈ ਲਈਆਂ ਨੇ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੇ ਪੂਰੀ ਕੰਜਵਾਣੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਲਾਂ ਚੌਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾ ਤਸਵੀਰਾਂ ਲਈ ਜਾ ਰਿਹਾ, 5-5 ਕਿਲੋ ਘਿਓ ਆਟਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਜ਼ਕਾਤ, ਜ਼ਕਾਤ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਅਗਰ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਜ਼ਕਾਤ ਅਦਾ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਲਕ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਰਹੇ ਹੀ ਨਾ। ਜ਼ਕਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ। ਆਈਏ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਸੁਣੀਏ ਤਵੱਜੋ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਕਾਤ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਸਦਕਾ ਖੈਰਾਤ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਫਤਾਰੀ ਕਰਵਾਓ, ਸਦਕਾ ਖੈਰਾਤ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਸਦਕਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਗਰੀਬਾਂ ਅਤੇ ਯਤੀਮਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਆਖਰੀ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਮੁੱਕਣ ਲੱਗੀ ਜੇ, ਸਦਕਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੈ? 5 ਕਿਲੋ ਘਿਓ ਲੈ ਲੈਣਾ, 10 ਕਿਲੋ ਆਟਾ ਲੈ ਲੈਣਾ, 1 ਰਾਸ਼ਨ ਪੈਕ ਬਣਾ ਲੈਣਾ, ਗਰੀਬ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਚਲਾਉਣਾ ਹੈ, ਗਰੀਬ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਚਲਾ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਬੇਵਾ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਚਲਾ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਪੂਰੀ ਕੰਜਵਾਣੀ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏ ਫਲਾਂ ਚੌਧਰੀ ਦੇ ਡੇਰੇ 'ਤੇ ਆਟਾ ਵਰਤੀਂਦਾ ਪਿਆ ਹੈ, ਨਾਲ ਸੈਲਫੀਆਂ ਲਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਲਾ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਫਲਾਂ ਬੇਵਾ ਔਰਤ ਹੈ, ਫਲਾਂ ਯਤੀਮ ਬੱਚਾ ਹੈ, ਫਲਾਂ ਗਰੀਬ ਬੰਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਬੇਵਾ ਔਰਤ ਨੇ ਬੱਚਾ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਆਪਣੇ ਪਰਦਾ ਕਰ ਦੀਏ, ਇੱਜ਼ਤ ਰੱਖਾਂ ਜਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਾਂ, ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ? ਅਗਰ ਤੂੰ ਕਰਨਾ ਹੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹਨੇ ਕਿਤੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਦੇ ਆ, ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਕਰਕੇ ਆ। ਕਿਉਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਲੀਲ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗਰੀਬ ਕੌਣ ਹੈ, ਤੂੰ ਲੈਣਾ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੱਲੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਬੇਵਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਤੂੰ ਲੈਣ 'ਚ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਗਰੀਬ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਤੂੰ ਲੈਣ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਤੂੰ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਡਾਲ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ, ਤੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਨਾ ਨਾ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਨਰਮੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਰੱਬ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ, ਨੇਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਸਦਕਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਇੰਜ ਕਰੋ। ਨਬੀ ਬਾਗ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਐਸਾ ਹੱਥ ਨਾ ਸਦਕਾ ਕਰੋ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਪੂਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਅੰਦਰ ਤੂੰ ਜਨਾਬ 1,000 ਖਰਚ ਕਰੇ ਅਤੇ 10 ਛੱਡਣਾ ਹੈ। 10 ਤੇਰੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਕੋਈ ਨੇਕੀਆਂ ਨਹੀਂ ਨੇ। ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਕਾਇਨਾਤ ਵਾਲੋ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਸਦਕਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਸਦਕਾ ਕਰੋਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਮੁੱਕ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਸਦਕਾ ਕਰੋਗੇ ਬੰਦਾ ਬੁਰੀ ਮੌਤ ਕੋਲੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦਾ ਜੇ, ਸਦਕਾ ਕਰੋਗੇ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਰੋਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਪਾ ਛੱਡੇਗਾ, ਸਦਕਾ ਕਰੋਗੇ ਰੱਬ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇ ਛੱਡੇਗਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਸਦਕੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਜਿਸਮ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਿਆ। ਇੱਥੇ ਗਰੀਬ ਨੂੰ 1,000 ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, 5,000 ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਫੀਸ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਯਤੀਮ ਨੂੰ ਇਫਤਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਉਣੀ, ਮਸਜਿਦ ਅੰਦਰ ਖਰਚ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੀ ਅੰਦਰ ਸਦਕਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। 10,000 ਰੁਪਈਆ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਫੀਸ ਭਰੀਏ ਨੇ,
इस्लामाबाद जा रहा है, लाहौर जा रहा है, फिर डॉक्टर नूं पता नहीं लगता, बड़िया बड़िया मशीन टूटिया लाइया ने, कोई समझ नहीं आती इन बीमारी की है। इनू बीमारी है कहते दिल अंदर शक्ति आई है, इनका दिल मुर्दा हो गया है, इन इमाम की रत्ती मुक गई है, दौलत की मोहब्बत लैके बैठा है, ता तेरी बीमारी नहीं लगती। अल्लाह जानता, मैं ऐसे लोगों को जानना, अरबापति खरबापति लखापति बीमार है, इनिया फाइलां पकड़िया ने, लेकिन डॉक्टर को समझ नहीं आती इन बीमारी की, इनू बीमारी यही है, ये सदका नहीं करता, इनू बीमारी अपनी जिस्मानी बीमारियों का इलाज सदके नाल करो। नबी पाक ने सलातु व सलाम ने फरमाया, असदका तो रद्दुल बला, सदका कर दे ओ, आन वालिया परेशानियां रब पहले ही खत्म कर छड़दा है, तुहाडे ते पहुंचदी ही नहीं, ते इत्थे इत्थे को मंग ले ना पैसे अल्लाह वास्ते। नबी पाक ने सलातु व सलाम ने पूरी जिंदगी किसी ने सवाल किया हो, नबी पाक ने खाली मोड़े ही नहीं, इत्थे सारा दिन अल्लाह भला करे ते तू भला नहीं करना, ओ तैनू भला नहीं चाहिदा, जिन्नी तौफीक रब ने दिती दे अल्लाह दे रस्ते अंदर खर्च कर, तेरे घर दियां बीमारियां मुक जाणगियां, तेरी फैमिली दियां मुश्किलां हट जाणगियां, रहमतां ते बरकतां दा नज़ूल हो जाएगा। इस वास्ते हजरात रमजान दे महीने अंदर नबी पाक पूरा साल ही अल्लाह दे रस्ते च खर्च कर दे, ते रमजान दे महीने अंदर इन्ना खर्च कर दे, फरमाया जिवें तेज हवा चल रही है आंधी चलती, इंज नबी पाक अल्लाह दे रस्ते च खर्च कर दे। असी सोचने हैं भी किधरों जे सदका सदके की एक कुकड़ी देनी होए ना, तो असी वह भी मौलवी साहब नूं पुछने इहदे च मैं किन्ना कु खा सकदा, एक कुकड़ी सदके की देनी वह भी पुछता है भी मैं किन्ना खा सकना, यही खाता रहा सदका, यही खाता रहा जकात, ता तेरे ते बीमारियां आईया ने, ता तेरे घर अंदर मुश्किल आईया ने। इस वास्ते हजरात माहे रमजान के महीने के आने तो पहले पहले इन चीज़ों नू अपनाओ, ताकि साड़ी दुनिया आखरत बेहतर बन जाए। माहे रमजान का महीना जाए, मेरे तेरे गुनामा नू नाल लै जाए, माहे रमजान का महीना जाए, अल्लाह की तरफों तेरी जन्नत का सर्टिफिकेट जारी होए, मेरे बंदे ने इनिया नेकिया इनिया नेकिया इन्नी इबादत इन्ने सजदे इन्नी तिलावत, रब खुश होकर ऐलान करे। ये उदो ही होएगा जो असी एक ज़हन बनावांगे, इरादा बनावांगे, इंशाअल्लाह जो इस तरह जिंदगी गुजारांगे साड़ी दुनिया आखरत बेहतर बन जाएगी। अल्लाह को दुआ है जो चंद बात मैं अर्ज़ कीतियां ने अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह।